एक था घना जंगल। ये जंगल इतना घना था कि सूरज की किरणें भी मुश्किल से जमीन तक पहुंच पाती थीं। हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और पेड़ों की शाखाएं एक दूसरे से गले मिलती हुई प्रतीत होती थीं। बहुत सुंदर तरह तरह के पेड़ थे। कुछ पेड़ इतने ऊंचे थे कि उनके शीर्ष बादलों को छूते थे और कुछ पेड़ छोटे छोटे थे जिन पर रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। इन फूलों की सुंदरता देखते ही बनती थी। फूलों की खुशबू से हवा महकती थी। ये खुशबू इतनी मनमोहक थी कि जो भी इस जंगल में आता वह इस सुगंध से मंत्रमुग्ध हो जाता। हर फूल की अपनी एक अलग महक थी जो इस जंगल को और भी खास बनाती थी। नदी का पानी चांदी सा चमकता था। यह नदी जंगल के बीचों बीच बहती थी और इसकी कल कल करती धारा सुनने में बहुत मधुर लगती थी। नदी के किनारे बैठकर लोग घंटों तक इसकी सुंदरता का आनंद लेते थे। इस जंगल में बहुत से जानवर रहते थे। हिरण, खरगोश, हाथी और कई प्रकार के पक्षी इस जंगल को अपना घर मानते थे। हर जानवर की अपनी एक अलग कहानी थी और वे सभी इस जंगल में खुशी खुशी रहते थे। सब मिलजुल कर रहते थे। जानवरों के बीच एक अद्भुत सामंजस्य था। वे एक दूसरे की मदद करते थे और एक परिवार की तरह रहते थे। इस जंगल में कभी कोई झगड़ा नहीं होता था और सभी जानवर एक दूसरे का सम्मान करते थे। पर दो खास दोस्त थे। इन दोस्तों की दोस्ती की कहानी बहुत ही दिलचस्प थी। वे हमेशा साथ रहते थे और एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ते थे। उनकी दोस्ती की मिसाल पूरे जंगल में दी जाती थी। एक थी प्यारी कोयल। उसकी आवाज इतनी मधुर थी कि जब वह गाती थी तो पूरा जंगल उसकी आवाज से गूंज उठता था। दूसरा था सुंदर मोर। जब वह अपने पंख फैलाता था तो उसकी सुंदरता देखते ही बनती थी। इन दोनों की दोस्ती ने जंगल को और भी खास बना दिया था। कोयल की आवाज बहुत मीठी थी। उसकी आवाज में एक ऐसा जादू था जो हर किसी को अपनी ओर खींच लेता था। जब भी वो गाती ऐसा लगता जैसे प्रकृति खुद उसके सुरों में डूब गई हो। जब वो गाती थी तो सब मंत्रमुग्ध हो जाते थे। उसकी आवाज सुनकर लोग अपने सारे दुख दर्द भूल जाते थे और एक नई ऊर्जा से भर जाते थे। उसकी मधुर धुनें हर किसी के दिल को छू जाती थीं। उसके गाने में जादू था। उसकी हर एक तान में एक अलग ही मिठास थी। ऐसा लगता था जैसे उसकी आवाज में प्रकृति की सारी सुंदरता समा गई हो। उसकी आवाज सुनकर हर कोई बस उसे सुनता ही रह जाता था। सबको खुश कर देती थी। उसकी आवाज सुनकर हर कोई मुस्कुरा उठता था। उसकी मधुर धुनें हर किसी के दिल को छू जाती थीं और सबको एक नई खुशी का एहसास कराती थीं। एक दिन मोर नाच रहा था, अपने रंग बिरंगे पंख फैलाकर। उसकी नृत्य कला भी किसी जादू से कम नहीं थी। उसके पंखों के रंग और उसकी नृत्य की मुद्राएं सबको मंत्रमुग्ध कर देती थीं। तभी कोयल का गाना सुनाई दिया। मोर रुक गया। उसकी नृत्य की लय टूट गई और वो कोयल की आवाज में खो गया। उसकी आवाज में एक ऐसा जादू था जो मोर को भी अपनी ओर खींच लेता था। सोचा, वाह कितनी प्यारी आवाज है। मोर ने सोचा कि उसकी नृत्य कला और कोयल की मधुर आवाज मिलकर एक अद्भुत संगम बना सकते हैं। उसने सोचा कि अगर वो दोनों साथ मिलकर कुछ करें तो प्रकृति का हर कोना खुशियों से भर जाएगा। मोर कोयल के पास गया। एक दिन जब सूरज की किरणें जंगल में फैल रही थीं, मोर ने कोयल को देखा। उसकी आवाज सुनकर मोर मंत्रमुग्ध हो गया। बोला, तुम्हारी आवाज तो कमाल की है। मोर ने कोयल की तारीफ की, उसकी मधुर आवाज की सराहना करते हुए। कोयल ने मुस्कुराते हुए मोर की ओर देखा। मैं तो बस नाच सकता हूं। मोर ने अपने पंख फैलाए और नाचने लगा। कोयल हंसी और बोली, तुम्हारा नाच भी तो कमाल का है। बोली, और तुम्हारा नाच कितना सुंदर। कोयल ने मोर के नृत्य की प्रशंसा की। दोनों ने एक दूसरे की कला को सराहा और हंसते हुए बातें करने लगे। मैं तो बस गा सकती हूँ, कोयल ने कहा। मैं तो बस गा सकती हूँ, लेकिन तुम्हारे नाच के बिना मेरी आवाज अधूरी है। मोर ने सहमति में सिर हिलाया। दोनों में दोस्ती हो गई। रोज मिलते। धीरे धीरे मोर और कोयल की दोस्ती गहरी होती गई। वे हर दिन मिलते और एक दूसरे की कंपनी का आनंद लेते। मोर नाचता, कोयल गाती। जब मोर नाचता तो कोयल गाती। उनकी जुगलबंदी से जंगल गूंज उठता। हर कोई उनकी दोस्ती की मिसाल देता। जंगल खुशी से भर जाता। उनकी दोस्ती ने जंगल को खुशी से भर दिया। हर दिन एक नया उत्सव होता जहां मोर नाचता और कोयल गाती। उनकी दोस्ती ने सभी को प्रेरित किया। एक दिन मोर उदास था। कोयल ने पूछा, क्या हुआ दोस्त? मोर बोला, काश मेरी भी आवाज सुंदर होती, तुम्हारे जैसे गा पाता।
कोयल बोली, ऐसा क्यों सोचते हो? तुम बहुत सुंदर नाचते हो, सब तुम्हें देखकर खुश होते हैं। पर मोर उदास ही रहा। कोयल ने मोर को समझाया, बोली, देखो दोस्त, ईश्वर ने सबको खास बनाया है, किसी में कोई कमी नहीं होती। तुम सुंदर नाचते हो, मैं मीठा गाती हूँ, यही तो खास बात है। हमें अपनी खूबियों पर खुश होना चाहिए। मोर कोयल की बात समझ गया, उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। वो बोला, तुम सही कहती हो दोस्त, हमें अपनी खूबियों पर खुश होना चाहिए। ईश्वर ने सबको अलग अलग बनाया है, यही तो इस दुनिया की खूबसूरती है। अब मोर और कोयल दोनों खुश थे। वे अपनी अपनी कला का आनंद लेते थे। मोर नाचता और कोयल गाती, जंगल में संगीत गूंजता, सब जानवर खुश होते। वे दोनों की दोस्ती की मिसाल देते। कोयल और मोर की दोस्ती हमें सिखाती है कि हमें अपनी तुलना दूसरों से नहीं करनी चाहिए। हमें अपनी खूबियों को पहचानना चाहिए। ईश्वर ने सबको अनोखा बनाया है, इस अनोखेपन को समझें और खुश रहें, यही जिंदगी का सार है। कोयल और मोर की दोस्ती हमेशा के लिए हो गई। वे दोनों साथ गाते, नाचते और जंगल की रौनक बढ़ाते। उनकी दोस्ती सबके लिए प्रेरणा थी, क्योंकि सच्ची दोस्ती में कोई भेदभाव नहीं होता, बस प्यार और समझ होती है।